हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। एक नए वीडियो के साथ। देखिए, ये गुजरात के अहमदाबाद शहर के रेलवे स्टेशन का नज़ारा। पक्षियाँ कितने एंजॉय कर रही है आसमानों में, इतने लाखों पक्षियाँ। देखिए कितना एंजॉय कर रही है। क्या आपने भी ऐसा कहीं देखा है? मुझे कमेंट करके बताइए। थैंक यू। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। एक नए वीडियो के साथ। देखिए ये नज़ारे, ये गुजरात के अहमदाबाद शहर की है, जो कालीपुर स्टेशन है वहाँ की। देखिए पंछियों का झुंड कितने मज़े से एंजॉय कर रहे हैं।